हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनुराग और आप देख रहे हैं डिजिटल डाइव चैनल। आज हम लाइन केबल RJ45 कितने प्रकार की होती है और उसकी संपूर्ण जानकारी देंगे। तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रीक्वेंसी एंड सपोर्टेड टेबल। कैट पंच RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 100 Mbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 100 मीटर तक ले जा सकते हैं। कैट पांची RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 1000 Mbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 100 मीटर तक ले जा सकते हैं। कैट 6 RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 10 Gbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 55 मीटर तक ले जा सकते हैं। कैट 6A RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 10 Gbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 100 मीटर तक ले जा सकते हैं। Cat 7 RJ45 LAN cable. इसमें 4 पैर होते हैं। इसमें 10 Gbps इंटरनेट स्पीड मिलती है। इसे 100 मीटर तक ले जा सकते हैं। कैट 7A RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 10 Gbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 100 मीटर तक ले जा सकते हैं। कैट 8 RJ45 अथवा लैन केबल। इसमें 4 पैर होते हैं एवं 40 Gbps इंटरनेट स्पीड होती है। इसे 30 मीटर तक ले जा सकते हैं। Difference between Cat 5e और Cat 5 में अंतर। Difference between Cat 6e और Cat 6 में अंतर। Difference between Cat 7e और Cat 7 में अंतर। Cat 7a और Cat 8 में अंतर। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।